ढोल बज रहा था और वो कवि दुल्हन बनी बैठी थी। जैसे मैंने कहा है वैसे ही करना बेटी। माँ, आप चिंता न करें, आप तैयार रहना। जैसे ही मैं सीटी बजाऊंगी आप आ जाना। फिर कौवा दुल्हा आ जाता है और उन दोनों की शादी हो जाती है और वो कौवा अपनी दुल्हन को बिहा कर ले जाता है। ये घर मेरा अपना है, अभी अभी नया घर बनाया है मैंने। आप ये दूध पी लें, मैं आपके लिए फल लेकर आती हूँ। वो दुल्हा कौवा दूध का गिलास पी लेता है। जैसे ही वो दूध पीता है वो बेहोश होकर गिर जाता है। ये वाला दुल्हा तो बहुत जल्दी बेहोश हुआ है। गोरी कौवी जल्दी से घर से सारे गहने, जेवर और पैसे एक बैग में डालती है और घर से बाहर जाकर एक सीटी बजाती है। झाड़ियों में छुपी उस कवि की माँ सीटी की आवाज सुनकर तुरंत बाहर निकलती है और अपनी बेटी के पास आ जाती है। माँ, काम हो गया, चलो भाग चलें। ऐसे वो कवि दुल्हन घर से नकदी और जेवरात लेकर भाग जाती है। सुबह हो जाती है। मैं लुट गया। वो धोखेबाज थी, उसने शादी का झांसा देकर मुझे लूट लिया। वो बेचारा कौवा ऐसे रोता रहता है। माँ देखो तो, असली सोने के गहने हैं और साथ 10,000 भी। इस बार तो बहुत अच्छा शिकार मिला है। माँ, अब इस जंगल में कोई नया शिकार ढूंढते हैं। झरने पर कौवों का आना जाना है, मैं ये गहने बेच कर आती हूँ और तुम झरने पर जाकर नए शिकार की खोज करो। फिर वो माँ बेटी हंसने लग जाती हैं। तैयार होकर, ऐनक लगाकर और सर पर कैप रखते हुए वो कवि झरने पर जाती है। नहीं नहीं नहीं, कोई मुझसा हसीन नहीं, मैं हूँ काली काली काली, मेरी आंखें हैं मस्तानी। गोरी कवि झरने पर बैठी ऐसे गाने गा रही थी। देखा तुझे तो हो गए दीवाने, पाले तुझे तो ना हो मरने का गम। टन टना टन टन। कवि, सुंदर कवि, ये झरना मेरा है। जंगल के सभी कौवे इस झरने पर सैर करने आते हैं। अच्छा सुंदर कौवे, फिर तो आप बहुत अमीर भी होंगे। हाँ, हीरे की अंगूठी और मेरी माँ के झुमके भी मेरे पास ही हैं। माँ तो मर गई थी। फिर तुम अकेले कैसे जिंदगी गुजार रहे हो? शादी नहीं की अभी तक। कोई आप जैसी सुंदर कवि पहले मिली ही नहीं, मिलती तो मैं शादी करता। गोरी शर्मा जाती है। नेक्स्ट शिकार तो बहुत आसानी से मिल गया। मैं भी किसी आप जैसे बड़ी बड़ी आंखों वाले कवि